हेलो दोस्तों, आप लोग फिर से स्वागत है द टेक्निकल वीडियो यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं आज की इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा आप लोग अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम ट्रेंडिंग रिंगटोन को कैसे डाउनलोड कर सकते हो। हाउ टू डाउनलोड इंस्टाग्राम ट्रेंडिंग रिंगटोन अर्थात जॉर्डन वाराइच रिंगटोन आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप लोग अपने मोबाइल में रिंगटोन लगाना चाहते हैं रिंगटोन लगा सकते हैं, या अगर आप लोग रील्स बनाना चाहें तो रील्स बना सकते हैं। इस म्यूजिक पर रील्स बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। तो दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हैं जॉर्डन वाराइच रिंगटोन को डाउनलोड करना, जैसे कि आप लोग बैकग्राउंड में सुन सकते हैं, तो दोस्तों इसको डाउनलोड करने के लिए आप लोग वीडियो अंत तक देखते रहिए, क्योंकि वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाला है। लेकिन दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो नीचे लाल कलर का आइकन दिखाता है, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि हम आपके लिए नए वीडियो बनाते रहे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको एक लिंक की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका नाम है ringtone.com। आप लोग सर्च कर सकते हैं, या इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग वहाँ से डिस्क्रिप्शन में जाकर डायरेक्ट आप लोग इस लिंक को ओपन कर सकते हैं। इस लिंक को ओपन करिएगा तो यहाँ से देख सकते हैं मैं डायरेक्ट लिंक दे दिया हूँ, आप लोग यहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। इसको सुनने के लिए देख सकते हैं एक प्ले का आइकन बना है, इस पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं इसको सुना देता हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं इस रिंगटोन को इसको डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ से नीचे करना के बाद यहाँ से देख सकते हैं इसका फाइल से चेक कर सकते हैं। एक कौ एम बी का है, यहाँ से हिंदी देख सकते हैं कैटेगरी। अगर आप लोग MP3 पर डाउनलोड करना चाहते हैं डाउनलोड कर सकते हैं, या सेट एज रिंग पर डाउनलोड यहाँ से अपने मोबाइल में सेट एज पर रिंगटोन पर क्लिक करके रिंगटोन लगा सकते हैं। मुझे डाउनलोड करना है तो मैं MP3 पर क्लिक करूँगा। आप लोग इस पर जैसे क्लिक करिएगा तो एड्स आएगा, एड्स को कटिस कर दीजिएगा। उसके बाद अगर आपको मोबाइल में अपने आप यहाँ से रिंगटोन डाउनलोड होने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, और आप लोग इस तरह से अपने मोबाइल में रिंगटोन डाउनलोड करके अपने मोबाइल में रिंगटोन लगा सकते हैं, या अगर आप लोग इस पर रील्स बना सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद है तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए अगर वीडियो मिलते हैं तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।